गाइस हम लोग अभी आए हैं झारसुगड़ा दूसरी जगह गाड़ी चलाने रायगढ़ छोड़ के, और ये मैं हूँ, रेलवान छक्का है। लग रहा है जहन्नम में आ गए हैं। इसका कहना है कि रायगढ़ छोड़ के और यहाँ झारसुगड़ा आया हूँ तो ऐसा लग रहा है जैसे मैं जहन्नुम में आ गया हूँ। जो स्वर्ग की जगह नर्क नहीं होता है, वहाँ नर्क में पहुँच गया हूँ। बोल रहा है मेरे को स्वर्ग जाना है रायगढ़। कोई बात नहीं, अभी गाड़ी स्टार्ट करेंगे, अभी निकल जाएंगे। ये गलत है बाबू, ठीक है? आप थोड़ा दाढ़ी मूछ कटवा लिए हो, छक्का टाइप से लग रहा है, ठीक है?